तो गाइस पहले तो इसकी आवाज़ सुनो आप। ये देखो गाइस। तो आज मैं अपनी एंटॉर को लेकर जाने वाला हूँ मैकेनिक के पास इसका वन वे साउंड को फिक्स कराने के लिए। तो मैं निकल जाता हूँ सीधे अपने घर से मैकेनिक के पास और थोड़े ही देर में मैं मैकेनिक के पास पहुंच जाता हूँ और भाई ने इसको खोलना भी स्टार्ट कर दिया है, जैसे कि आप देख सकते हो। गाइस इसे खोलने में काफी मेहनत लग गई क्योंकि इसका जो नट है वो काफी पुराना हो गया था जंग खा के, और इसी वजह से ये खुल नहीं रहा था। पर भाई ने जैसे तैसे मशक्कत करके इसको किसी तरह से खोल दिया। तो फाइनली अपना ये वन वे खुल गया, लेकिन इसकी सारी चूड़ियां टूट गई थी। तो भाई ने बोला कि इसको पूरा चेंज करना पड़ेगा, तो भाई ने इसको चेंज कर दिया। तो अपना वन वे चेंज करने के बाद भाई ने इसके इंजन को दोबारा से पैक करना स्टार्ट कर दिया। एंड इसका जो साउंड है वो मैं आपको लास्ट में जरूर सुनाऊंगा। एंड हमारी गाड़ी काफ़ी गंदी हो गई थी, तो इसलिए मैंने भाई को बोला कि हमारी गाड़ी को धो देने के लिए। तो भाई ने इसको धुलवाने के लिए दे दिया आगे। एंड देख सकते हो गाइस कितनी अच्छी से अपनी गाड़ी धुल रही है। तो भाई ने बिल्कुल अच्छे से सर्फ वर्फ लगा के बढ़िया से चमका दिया भाई। तो गाइस अब बारी है इसके साउंड सुनने की, तो कान में हेडफोन जरूर लगा लेना। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो कि इसकी साउंड कितनी प्यारी हो गई यार, पहले से एकदम अच्छा बेसी साउंड आ रहा है, एकदम मज़ा आ गया देख के। तो उसके बाद अब मैं वापस निकल जाता हूँ अपने घर की तरफ। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब। तो गाइस अगर आपको ये पूरा काम एकदम डिटेल में देखना है तो इसके लिए मैंने पूरी लॉन्ग वीडियो अपलोड कर रखी है, मेरे चैनल पर ऑलरेडी डली हुई है, आप जाके देख सकते हैं। तो तब तक के लिए बाय एंड कीप वॉचिंग सौरभ व्लॉग्स।